अंकल ले जा रहे हैं हमारी बाइक राइड पे। यहाँ इस पे दिखेगा कितना नंबर में है, इस पे दिखेगा कितना नंबर में, न्यूट्रल में है। हाँ बाय, अब हम लोग जा रहे हैं। लो ये सही है, ये सही है। हमें अंदर नहीं जाने को मिला, लेकिन ये देखिए मज़ा आ गया भाई। अरे शरीर है ना बहुत अच्छा दिख रहा है उनके ऊपर, शरीर के ऊपर वो बाइक बहुत अच्छी दिखती है। तो कितना प्यारा लग रहा है भाई, एकदम भरा भरा। मज़ा आ गया नहीं? चला ली यार, वीडियो न बनाओ, इसे चला। कैसा लगा चला के? अमेजिंग, एकदम अमेजिंग। ये सुपर बाइक वाला फील आया कि नहीं ये बताइए। सुपर बाइक नीचे कूदा, अमेजिंग। थैंक यू। फेंक दे हम? सुपर स्पीड। बड़ा हल्का है यार तुम्हारा हेलमेट। हल्का ना? बहुत हल्का। इधर ले जाइए आप, बता आके बताइएगा कैसा स्पीड है। ना हाँ तभी तो पता चलेगा स्पीड, भगा के चलाएंगे तभी स्पीड पता चलेगा। वो है वो ऊपर वाला रेड कलर वाला, वो दबाइए नीचे नीचे, वही वही यही नीचे दबाइए और नीचे। चाबी नहीं ऑन हुआ। हाँ टेस्ट ड्राइव बोलती पब्लिक। 50 राउंड। हाँ ये सही है। 400 मीटर के 50 रुपए। अरे तब नुकसान हो जाएगा 400 मीटर में। सुपर बाइक है वो तो, सुपर बाइक उसमें तो उतना एवरेज नहीं निकलेगा। फोटो के ये वीवो वाला मोबाइल है ना? बाइक वाला काम नहीं, रेस नहीं करते हम लोग। और एक हैंडल घुमाइए, हैंडल घुमाइए इधर चाहे उधर। टर्मिनल तक है, टर्मिनल तक जा सकते हो। इधर सब सफा दो। ये देखिए हाँ चलो यार लेट हो रहा है। कर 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 फोटो खींच रहे थे भैया। चलो चल बन जाएगा जो है गाना वाला दिन कब बढ़िया लगेगा। अगर भैया का गोप्रो चालू होगा, चालू था नहीं उस टाइम? कब? जब भैया राइड पे गए थे। हाँ थोड़ा चालू। तो चल ले हम लोग। तुमको हम बोल देंगे। हमें फूल देंगे आप? ये देखिए अंकल फूल दे रहे हैं। भैया को पकड़े लग रहे हैं एकदम मस्त। ये सही है। हम इसको वापस कर दे रहे हैं। ये लीजिए, धन्यवाद। अरे अरे नहीं थैंक यू पर हम तो खिंचवा चुके हैं बहुत सारी। चलिए चलते हैं। चले चलिए, ये अंकल लोग के साथ काफ़ी मज़ा आया। अब यहाँ पे थोड़ा भगाते हैं, देखते हैं क्या होता है। वो
तो जैसा कि आप लोगों ने देखा तो पुलिस वाले अंकल जो थे वो हमारी बाइक टेस्ट ड्राइव पर ले गए थे, तो चला के उन लोगों को बड़ा अच्छा लगा, बहुत ही मज़ा आया। तो इसी के साथ ये ब्लॉग यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और हाँ, एक चीज़ और, वो जो पुलिस वाले भैया लोग थे बहुत ही अच्छे थे, उनके साथ मतलब उतना देर रहे लेकिन बहुत ही मज़ा आया। तो चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। करते करते काफ़ी लेट हो गया, तो जल्दी से फटाक से हम लोग निकलते हैं यहाँ से, मिलते हैं अब आगे वीडियो में।